नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे नए यूट्यूब चैनल एचएस मेडिको में। दोस्तों, आज हम आप लोगों के लिए एक ऐसा एंटीबायोटिक लेके आए हैं जो बहुत ही कामयाब और बहुत ही लाजवाब एंटीबायोटिक है। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस एंटीबायोटिक का नाम। इस एंटीबायोटिक का नाम है एजिथ्राल 500 mg टैबलेट। दोस्तों, एजिथ्राल 500 mg टैबलेट का फुल रिव्यू करने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बाजू में बने हुए बेल आइकन को दबाएं ताकि ऐसे ही नए नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको आसानी से और मुफ्त में मिल सके। तो दोस्तों, आइए जानते हैं एजिथ्राल 500 mg के बारे में। दोस्तों, सबसे पहले एजिथ्राल 500 mg के कॉम्बिनेशन के बारे में जानेंगे तो इसका कॉम्बिनेशन है एजिथ्रोमाइसिन टैबलेट IP 500 mg। एजिथ्रोमाइसिन दोस्तों एक ऐसा एंटीबायोटिक है जो आप लोगों के लिए बहुत ही कामयाब और बहुत ही लाजवाब एंटीबायोटिक है। जैसे आपको स्किन में एलर्जी हो गई है तो एजिथ्राल 500 mg एक टैबलेट खाने से आपकी स्किन की एलर्जी खत्म हो जाएगी। दोस्तों, आपके गले में दर्द है, टॉन्सिल बढ़ गया है तो मात्र एक गोली खाने से आपकी गले की समस्या और टॉन्सिल की समस्या खत्म हो जाएगी। दोस्तों, आपको अगर जो पुराने से पुराने दाद दिनाय खाज खुजली हो गई है तो मात्र आप 2 से 3 गोली एजिथ्राल 500 mg खाएंगे तो आपकी समस्या ठीक हो जाएगी। दोस्तों, आपको बार बार खांसी आ रही है, आप खांसी के मरीज हो गए हैं, कफ जम गया है तो आप एजिथ्राल 500 mg टैबलेट का इस्तेमाल करें और आप कफ से और खांसी से निजात पाएँ। दोस्तों, आपको मलेरिया हो गई है तो मलेरिया में भी एजिथ्राल 500 mg टैबलेट का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, एजिथ्राल एक ऐसा टैबलेट है जो एंटीबायोटिक टैबलेट है और आप लोगों के लिए बहुत ही कामयाब और बहुत ही लाजवाब टैबलेट है। दोस्तों, एजिथ्राल 500 mg टैबलेट के MRP के बारे में जानेंगे तो इसका MRP है 111 रुपये 94 पैसा 5 टैबलेट का। 111 रुपये 94 पैसा में दोस्तों आपको 5 टैबलेट मिल जाती है जो 22 रुपये की लगभग एक टैबलेट है, जो बहुत ही लाजवाब और बहुत ही बढ़िया टैबलेट है। दोस्तों, एजिथ्राल 500 mg की कंपनी के बारे में जानेंगे तो दोस्तों इसका कंपनी है एलम्बिक। एलम्बिक फार्मास्यूटिकल लिमिटेड एक ऐसा कंपनी है जो बहुत ही बढ़िया और बहुत ही महत्वपूर्ण दवाओं का उत्पादन करती है और जो आप लोगों के लिए कामयाब होती है। दोस्तों, एजिथ्राल टैबलेट को लेने से पहले आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से सलाह जरूर ले लें। बिना डॉक्टर की सलाह के आप एजिथ्राल टैबलेट का कतई इस्तेमाल न करें। दोस्तों, एजिथ्राल 500 mg टैबलेट हर एक मेडिकल स्टोर और मेडिकल शॉप पर उपलब्ध है और इसको आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। दोस्तों, एजिथ्राल 500 mg टैबलेट का कुछ साइड इफ़ेक्ट है जैसे ईचिंग, वोमिटिंग, लूज मोशन आदि हो सकती है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से ज़रूर मिलें। दोस्तों, एजिथ्राल 500 mg टैबलेट का अगर जो रिव्यू अच्छी लगी हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना न भूलें। तो दोस्तों, आइए मिलते हैं ऐसे ही नए नए दवाओं के बारे में। तब तक के लिए